डीएच गुजरांवाला में आपको सेक्टर ई और बी का रिव्यू आपको करवाने लगा हूँ। सेक्टर बी और ई की स्ट्रेटेजिक अहमियत की वजह से उसके रेट डे बाय डे जो है वो इंक्रीज़ हो रहे हैं। उसकी मेन वजह ये है कि सेक्टर बी और ई के दरमियान ये सेक्टर जो है ये मेन बुलेवार्ड है 272 फुट, जो कैंट साइड से लेके आगे सेक्टर सी तक और डी और ए को टच कर रहा है। उसकी वजह से इसके कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होने की वजह से इसके जो रेट्स हैं वो डे बाय डे इंक्रीज हो रहे हैं। यहाँ पर 5 मरले का जो प्राइस है सेक्टर ई और सेक्टर बी के अंदर वो तकरीबन 30-35 लाख से लेके जो है वो 60 लाख रुपए तक प्राइस है। और इसी तरह सेक्टर जो ई और बी के अंदर 10 मरले की प्राइस है वो थोड़ा डिफरेंस रखती है, मगर अप्रॉक्सीमेटली 70 लाख रुपए से लेके 80 लाख रुपए तक जो है वो आपको नॉर्मल प्लॉट 10 मरले का मिलता है। और सेक्टर ई के अंदर और बी जो है उसके अंदर कनालें हैं ज़रा मुनासिब कम कनालें हैं, E3 के अंदर ज़रा ज़्यादा हैं। तो उसके अंदर जो अभी रेट जहाँ पर जो ई के अंदर और बी के अंदर चल रहा है एक कनाल का रेट वो तकरीबन 1 करोड़ 15 लाख रुपया कॉस्ट ऑफ लैंड से स्टार्ट होके डेवलपमेंट चार्जेस जो है अलहदा है। रियल स्टेट के टैक्सेस कम होने की वजह से जो है वो इस टाइम जो है प्राइसेस के अंदर इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। तो जिस भी भाई ने बाइंग करनी हो, आप देख रहे हैं कि डे बाई डे जिस तरह डेवलपमेंट का काम बढ़ता जाएगा, इंक्रीज़ होता जाएगा, इसी तरह जो है वो रेट भी ग्रेजुअली इंक्रीज़ होते जाएंगे। तो आप अगर इन्वेस्टमेंट डीएच गुजरांवाला में करना चाह रहे हैं या अपने प्लॉट की असेसमेंट लेना चाह रहे हैं तो आप मेरे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं, जो ऑफिस चक्कर लगा सकते हैं। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।